السلام علیکم پروگرام اپنا اپنا گریبان میں متی اللہ جان. بھارتی حکومت نے آخر کار مقبوضہ کشمیر کے جوانوں، خواتین، بچوں اور مردوں، ان قربانیوں کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور پاکستان کے ساتھ کشمیر سمیت تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے آمادگی کا اظہار کیا ہے. بھارتی حکومت کی طرف سے بھارتی سیکرٹری خارجہ نے پاکستانی سیکرٹری خارجہ کے خط کے جواب میں کہا ہے کہ کشمیر کے علاوہ دوسرے معاملات پر بھی بات ہونی چاہیے، جس میں دہشت گردی کا معاملہ بھی ہے. پاکستان کی حکومت کی طرف سے یہ خط لکھا گیا تھا دو دن پہلے ہی، اور بھارتی حکومت کی طرف سے یہ فوری جواب بھی آ گیا ہے. اب صورتحال تو بہت مثبت ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات ہونے چاہئیں، اور کشمیر ایک اہم معاملہ تھا جس پہ بھارت ہر درمی کا مظاہرہ کرتا رہا ہے، اور کشمیر کے علاوہ تمام دوسرے بات پر بات کرنے کے لیے تیار تھا، مگر ایک طویل عرصے سے بھارت نے کشمیر کے معاملے پہ بات کرنے سے انکار کر دیا تھا. خاص کر بی جے پی سرکار کی جب حکومت آئی تھی تو کشمیر کے حوالے سے ایک سخت موقف اپنایا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی مقبوضہ کشمیر کے لوگوں پر، شہریوں پر مظالم بھی بڑھتے گئے تھے. 70 سے زائد شہری جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں مقبوضہ کشمیر میں حالیہ جو فسادات ہوئے وہاں پہ، اور آزادی کی ایک لہر مقبوضہ کشمیر میں چلی، اور اس وقت بھی مقبوضہ کشمیر میں آج بھی کشمیری لیڈروں کو گرفتار کیا گیا ہے. اور اس صورتحال کے اندر بھارت کی طرف سے اب جو مذاکرات کی ایک پیشکش کا مثبت جواب آیا ہے، اس حوالے سے آج ہم بات کریں گے. سب سے پہلے آپ کو مہمانوں کا تعارف کراتے چلیں، ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں امتیاز گل صاحب، ایک سینئر تجزیہ کار ہیں، وہ کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے گہری نظر رکھتے ہیں. ان کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کریں گے مسلم لیگ نون حکمران جماعت کے سینیٹر اور لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ عبد القیوم صاحب، وہ ہمیں جوائن کریں گے کچھ ہی دیر میں. سب سے پہلے تو میں مختصر بتا دوں کہ آج ہی کے دن بھارتی سیکرٹری خارجہ نے جو جواب دیا ہے پاکستانی سیکرٹری خارجہ کے خط کا، اسی دوران ہی بلاول بھٹو زرداری جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ ہیں، انہوں نے بھی اپنے ایک بیان میں مودی سرکار کو اس کی مذمت کی ہے کہ انہوں نے ایک دن پہلے ہی جو بھارتی وزیراعظم نے گلگت بلتستان اور بلوچستان اور آزاد کشمیر کے حوالے سے کچھ بیان دیا تھا، جس میں انہوں نے بڑے فخر سے یہ کہا تھا کہ وہاں کے لوگ بھارت کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. اور اس بیان کے بعد ایک چیز واضح ہو گئی تھی کہ بھارت ان علاقوں میں، خاص کر بلوچستان میں، جو ہے وہ اپنی مداخلت کر رہا ہے، اور پہلے سے حکومت پاکستان کی طرف سے یہ خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ بھارتی خفیہ ادارے بلوچستان میں بدامنی پھیلا رہے ہیں. اس بیان کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری نے آج انہوں نے ایک بیان جاری کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کئی ہفتوں سے کرفیو ہے اور 69 کے کشمیری شہید کیے جا چکے ہیں، اور بھارتی وزیراعظم بلوچستان اور دیگر پاکستانی علاقوں کے بارے میں ہرزہ سرائی کر کے مسئلہ کشمیر سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں. اور اس کے علاوہ آج بھارتی سیکرٹری خارجہ نے جو خطاب کیا بھارت کے اندر، انہوں نے کہا کہ ہمارے آگے بڑھنے پر اتفاق ہے لیکن مسئلہ دہشت گردی ہے. جے شنکر نے یہ بیان جاری کیا، ہمیں پڑوسیوں تک رسائی حاصل کرنا ہوگی، انہیں تحفظ کا احساس دلانا ہوگا. نئی دلی میں انہوں نے خطاب کے دوران یہ بھی کہا کہ پچھلے 2 سال میں پاکستان سے معاملات کی بہتری کی کوشش کی گئی ہے. یہ سب جو پیش رفت ہوئی ہے، 2 دن پہلے ہی جو بھارتی وزیراعظم نریندرا مودی نے بیان جاری کیا تھا، وہ بھی یاد دہانی کے لیے آپ کو بتاتے چلیں کہ بھارت کے وزیراعظم نے کہا تھا کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر گلگت کے عوام نے اپنے لیے آواز اٹھانے پر میرا شکریہ ادا کیا ہے. جس طرح بلوچستان، گلگت اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے لوگوں نے میرا اور میرے ملک کی ساری آبادی کا شکریہ ادا کیا، میں بھی ان کا مشکور ہوں. پاکستان بلوچستان اور اپنے زیر انتظام کشمیر میں ہونے والی زیادتیوں کا جواب دے. یہ بھارتی وزیراعظم کا ایک بیان تھا. آج اسی حوالے سے بات کریں گے اور جاننا چاہیں گے اپنے ماہرین سے، گل صاحب، امتیاز گل صاحب سے، کہ اچانک یہ بھارت کی طرف سے، اور خاص کر پہلے تو یہ ہم جاننا چاہیں گے کہ کیونکہ پاکستان کے مشیر خارجہ ستار عزیز نے پچھلے سال یہ بیان دیا تھا کہ اب پاکستان کی طرف سے مذاکرات کے لیے نہیں کہا جائے گا، بڑے واضح طور پہ انہوں نے کہا تھا، تو یہ اچانک ہی 2 دن پہلے یہ خط لکھا جانا، یہ خط لکھنے کا فیصلہ کن حالات میں ہوا،
और क्या ये हमारा अपना फैसला था या क्यों इसमें इंटरनेशनल फैक्टर्स भी कोई इन्वॉल्व थे? आखिर ये ख़त पाकिस्तान की तरफ से क्यों गया? क्या भारत की तरफ से कोई ऐसी चीज़ नहीं थी और पाकिस्तान ने एक पत्ता फेंका इस चाल का? देखिए, उसमें अब कोई कमतर या कोई बड़ाई की बात नहीं है। मेरा ख्याल है जहाँ पे इंसानी जाने इन्वॉल्व हों, जिस जो कुछ इस वक्त कश्मीर में हो रहा है, यानी भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में, हमें ये बताया गया कोई 80 के करीब वहाँ पे जाने अब तक ज़ाया हो चुकी हैं, तो उस सूरत हाल में ऐन मुमकिन है कि हमारे जो दोस्त ममालिक हैं उन्होंने मशवरा दिया हो पाकिस्तान को कि भारत चूँकि एक बड़ा मुल्क है, अब अना में फंसा हुआ है, जिसको कहते हैं अना का असीर, तो उसमें शायद इस बात को मद्दनज़र रखते हुए, बड़ाई का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान ने इस सूरत हाल में ये ख़त लिखने का फ़ैसला किया। और आपने देखा कि वो भारत की तरफ से उसका बज़ाहिर अब मुस्बत जवाब भी आया है, जिससे ज़ाहिर होता है कि वो शायद इस मौके की इंतज़ार में थे, क्योंकि पहले मुज़ाकरात का रास्ता तो भारत ही ने बंद किया था। तो अच्छी बात है, हमें इसका खुशाइंद समझना चाहिए कि शायद इसी के ज़रिए दोनों मुल्कों के दरमियान जो मुज़ाकरात का सिलसिला रुका हुआ है वो बहाल हो जाए। मगर इस ख़त के अंदर तो कश्मीर का वाज़े तौर पे कहा गया कि इसके ऊपर बात होनी चाहिए, ये एक बड़ा वाज़े पैगाम था। और इससे पहले तो भारत भी इनकार करता रहा कि कश्मीर पर नहीं होगा, तो आखिर मुज़ाकरात ही होने थे तो इतना अरसा क्यों लग गया, इतनी जाने क्यों चली गई? वो देखें, इस मामले पे नरेंद्र मोदी और उनके साथियों ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किए रखा है गुज़िश्ते तकरीबन 2 बरसों से, वो कॉलेज लेवल के स्टूडेंट्स का एक रवैया है, बचगाना रवैया है, इसलिए कि अपने 14 अगस्त ही को मोदी साहब ने मिसाल के तौर पे ये कहा अपने साथियों से, अपनी काबीना और अफसरान से ये कहा कि अगर पाकिस्तान की तरफ से कश्मीर की बात होती है तो उन्हें कहें कि हम फिर बलूचिस्तान की बात करेंगे। अब उसमें बड़ी मैं समझता हूँ बेवकूफ़ी की बात है कि कश्मीर की बाकायदा एक पूरी तारीख़ है। कम से कम मैं गिन रहा था 1947 अक्टूबर से लेके और 2009 तक कम से कम 20 ऐसे मौके हैं जहाँ पे जवाहरलाल नेहरू से लेके शास्त्री ताशकंद डिक्लेरेशन, उसके बाद वाजपेयी मनमोहन सिंह और ख़ुद नेहरू साहब ने उस वक्त 1947 से 1951 तक जो कमिटमेंट्स की हैं वो प्लेबिसाइट के यानी रेफरेंडम के हवाले से, इस्तिस्वाब राय के हवाले से बार बार यकीन दहानी कराई उन्होंने लियाकत अली ख़ान को, उन्होंने लॉर्ड माउंटबेटन को, जो अक्वामे मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल जो कमीशन बना था इंडिया पाकिस्तान भी हैं। सो कम अज़ कम 20 मौके पर वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर आज़म और ख़ारजा सेक्रेटरी के लेवल पर जो मुश्तरक एलानिया जारी होता है, आपको पता ही होगा, आपने भी कॉन्फ्रेंस से, हर एलानिए में कश्मीर का जिक्र मौजूद है। अब जो मोदी साहब का नुक्ता नज़र था, उनका गालिबन कोशिश ये थी कि पाकिस्तान भूल जाए कश्मीर को, हालांकि ये पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन है। अक़वाम मुत्तहिदा में 1948 और जनवरी 1949 की 2 करारदादें हैं कश्मीर के हवाले से। न सिर्फ भारत बल्कि पाकिस्तान पे भी जिम्मेदारी आयद होती है कि उन करारदादों को सेटल करने में अपना किरदार अदा करे। बिल्कुल ठीक। तो इस तमाम चीज़ों को अगर आप मद्देनजर रखें और फिर इनके बयानात को देख लें तो ये बेवकूफ़ी से ज़्यादा, अब हिस्ट्री को आप इनकार नहीं कर सकते, तारीख से इनकार जो है ये तो आप नेहरू को, बल्कि नेहरू साहब की जो रूह है वो तड़प रही होगी मोदी साहब की बातें सुन सुन के, क्योंकि खुद साहब का वज़ीर खुर्शीद ने यह कहा कि नरेंद्र मोदी ने बलूचिस्तान की बात करके खुद हमारे जो खारजा पॉलिसी के कुछ रहनुमा उसूल हैं उसका सत्यानाश कर दिया है। ठीक, ये उनको भारत के अंदर भी बहुत तनकीद का सामना यकीन तौर पर करना पड़ा, एक बड़ी हार्डलाइन पॉलिसी थी और इसका नतीजा तो सबके सामने था। हमें टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम, सेनेटर हैं मुस्लिम लीग नून के। जनरल साहब, पाकिस्तान की तरफ से ख़त लिखा जाना एक बड़ी मस्बत पेशरफ्त है, मगर जैसे मैं पहले कह रहा था हमारे मुशीर खारजा ने तो बड़े वाशिगाफ अल्फाज में कहा था कि अब हमारी तरफ से किसी किस्म का आगाज़ नहीं होगा मुज़ाकरात के लिए, तो ये पॉलिसी में ये तब्दीली जो है, किन हालात में पाकिस्तान ने ये स्टेप लिया, ये इनिशिएटिव लिया आपकी हुकूमत ने? जी, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम से अभी हमारा रबता नहीं हो पा रहा, हमें कुछ ही देर में
वो ज्वाइन भी करेंगे। इम्तियाज़ गुल साहब, एक सवाल फिर ये भी पैदा होता है कि अब हुकूमत, भारतीय हुकूमत की तरफ से जो मस्बत जवाब आ गया है और अगर मुज़ाकरात आगे बढ़ते भी हैं, तो आपके ख्याल में ये जो शरायत और मशरूत आमादगी है, ये क्या शरायत हो सकती है भारत की तरफ से? देखिए, वो तो 1998 में जब श्रीलंका में कोलंबो में साक समिट हुआ था, उसके बाद दोनों मुल्कों के मुज़ाकरात के नतीजे में जो मुश्तरका बयानियाँ सामने आया था, मेरे ख्याल वो पहली बार थी जब दहशतगर्दी या टेररिज्म या सिक्योरिटी का मसला नंबर एक हो गया था। उससे पहले तक जितने भी मुश्तरका ऐलानियाँ आते थे उसमें कश्मीर नंबर एक मसला होता था। तो अब गुज़िश्ता 8-10 बरसों से मुसलसल जो भारतीय हुकूमत है उसका ये मौक़िफ़ है, बल्कि अभी 4 दिन पहले सुषमा स्वराज साहिबा ने ये बड़े वाजे कहा कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं लेकिन हम सिर्फ दहशतगर्दी के मसले पे बात कश्मीर पे नहीं, कश्मीर पे नहीं। और अब ये बड़ी पॉजिटिव चेंज है। हमें फ़ोन पे हमारा रबता हो गया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल कयूम से। जनरल साहब, ये पाकिस्तान की हुकूमत ने, मशीर खारजा ने पिछले साल एक ऐलान किया था कि अब हमारी तरफ से किसी किस्म का कोई मुज़ाकरात के लिए आगाज़ नहीं किया जाएगा, अब गेंद भारत की कोर्ट में है। तो गेंद भारत की कोर्ट में थी तो हमने कैसे शॉट खेल दी, हमने कैसे खत लिख दिया? जी देखे, पॉइंट ये है कि ये जो अच्छी बात है, एक तो मुझे आवाज़ वापस आ रही है, इसको ठीक कर लें जी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इंडिया अगर ये कहता है ना कि हम बात करने को तैयार हैं, तो हमें अभी भी किसी खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए, बिकॉज वो जब बात शुरू होगी तो वो कहेंगे कि हम POK पे बात करना चाहते हैं। ये एक मक्कार हमारा पड़ोसी है जिनकी एक तारीख है हमारे साथ ताल्लुकात की, और अभी जो इन्होंने कत्ल गारत की है कश्मीर के अंदर और जिसका शोर वोगा सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि इंडिया के अंदर भी हुआ है, और वहाँ उनके एक्स मिनिस्टर्स, फेडरल मिनिस्टर्स और कांग्रेस ने भी ये कहा है कि जी आप एक तो अपने हैंडल नहीं कर रहे सिचुएशन को, और फिर आप बलूचिस्तान का हवाला दे के अपने सिचुएशन को और ख़राब कर रहे हैं। इससे पहले इन्होंने बांग्लादेश में जाके एक बयान दिया जिसमें एक इकरार जुर्म किया, और अभी बलूचिस्तान का किया। तो ये एक इंटरनेशनल प्रेशर भी है, और पाकिस्तान का एक बड़ा राइट स्टैंड है जो कि हकाइक के ऊपर मबनी है और जिसका दफा ये नहीं कर सकते। तो दैट इज़ द रीज़न कि जब 80 लोगों की जानें ज़ाया हुई हैं और इस बेरहमी और बेदर्दी के साथ इन्होंने उनकी बिनाई से महरूम कर दिया है और कई लोगों को बिल्कुल अपाहिज कर दिया है, तो ये एक बहुत बड़ा क्राइम है फ्रॉम ए कंट्री जो अपने आप को इंसानी हकूक का अलमदार कहता है और दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहता है, जिन्होंने तकरीबन 7 लाख से 1 मिलियन की फौज श्रीनगर के अंदर दबा के रखी हुई है, जो 1-5 बंदों के कुंबे के ऊपर एक सिपाही नेजा तान के खड़ा है उनके सर के ऊपर। इससे बड़ी वर्स्ट एग्जांपल पूरी दुनिया में नहीं, ये गोयनामा बे से भी ज्यादा क्रॉस कर गए। जल साहब, मैं सवाल मेरा ये है कि आखिर पाकिस्तान ने ये इनिशिएटिव लिया है तो क्या पाकिस्तान की तरफ से ये कोई कमज़ोरी का मुजाहरा तो नहीं होगा, और क्या भारत को कोई ज़्यादा तवक्कात तो नहीं लगा लेनी चाहिए कि अब क्योंकि इनकी दरख्वास्त पे हम मुजाकरात कर रहे हैं तो पाकिस्तान को कुछ शरायत मांगनी पड़ेगी? ये यू टर्न हमने क्यों लिया, क्योंकि मुशीर खारजा ने कहा था कि हमारी तरफ से आगाज़ नहीं होगा मुजाकरात का, गेंद भारत की कोर्ट में है, तो फिर हमने कैसे शॉट खेल दी? देखें, जब हमने ये कहा कि हमारी तरफ से मुजाकरात का बात नहीं होगी तो हमने, हमारे जहन में यही था और हमने हमेशा मेंटेन किया कि सिर्फ कश्मीर पे बात हो सकती है, और ये यू टर्न नहीं है। पाकिस्तान मुज़ाकरात के फेवर में, हम इंडिया को एंगेज करके रखना चाहते हैं, बिकॉज इंडिया को हम जरूर चाहते हैं कि वो फेस करें हमें और आंखों में आंखें डाल के हम उनको बताएं कि ये है, और उस स्टांस के ऊपर वो जवाब दें। ये इंडिया जो है वो पहलू तही कर रहा था और यहाँ से वो नज़रें चुरा रहा था, तो ये हमारी फतह है बिकॉज हमने डायलाग के रास्ते को कभी भी बंद नहीं किया, और ये पाकिस्तान ने अपनी एन पॉलिसी के मुताबिक उनको फिर कहा है कि आप आएँ, और कश्मीर एक ऐसा मुद्दा है जो जिसको हल किए बगैर हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हो सकते, और उसके जवाब में अपनी फेस सेविंग के लिए उन्होंने कहा टेररिज्म भी डिस्कस करेंगे, तो मोस्ट वेलकम। हम तो टेररिज्म से बात, हम तो कहते हैं हम टेररिज्म का शिकार हैं, और उस टेररिज्म के पीछे आपके कलबॉश टाइप जो एजेंट हमने पकड़े हैं वो लोग हैं, आप प्रॉक्सी जंग कर रहे हैं,
तो वो तो ठीक है, लेकिन आप इसको ओवर शेडो नहीं हम होने देते कि कश्मीर के इशू का, कश्मीर का इशू फंडामेंटल है और उसके ऊपर बात होनी चाहिए। अच्छा जनरल साहब, ये मुज़ाकरात पाकिस्तान की मजबूरी है या भारत की? देखें, मुज़ाकरात मजबूरी की बात नहीं है, हमारी ये ख्वाहिश है कि मुज़ाकरात हों, और इंडिया की ये मजबूरी है कि वो मुज़ाकरात करे, अदरवाइज जब वो भागेगा तो बैन अल-अक़वामी सतह के ऊपर अगर कोई बैन अल-अक़वामी हुकूमतें दोगली पॉलिसी के ऊपर और ड्यूअल रोल के ऊपर हैं तो उनकी आवाम और वेस्ट से प्रेशर्स हैं। आप ये देखें कि अभी ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन भी ये पॉइंट उठा रही हैं, और इंडिया के अंदर भी जो सेन एलिमेंट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि आप ये क्या कर रहे हैं, आप कैसे किसी लोगों को, देखें आप अगर जमहूरियत की बात करते हैं तो आपको असेंबली का हक हासिल है, आपको स्पीच का हक हासिल है, आपको मूवमेंट का हक हासिल है, और आप इनको रोक रहे हैं कि आप ये नहीं कर सकते, और इनको घरों में माबूस किया हुआ है और औरतों के ऊपर आप जुल्म ढा रहे हैं, तो इसलिए मजबूरी उनकी ज़रूर ये बनेगी। हम तो ये चाहते हैं कि हमारा ये प्रिंसिपल स्टांस है कि बैठ के अगर आप चाहते हैं तो बात करें, और ये बाईलैटरल इशू नहीं है, ये एक इंटरनेशनल इशू है, लेकिन आप अगर चाहते हैं कि हम बैठ के बात करें तो हम इसके हल की तरफ जाने को तैयार हैं, हम नो नहीं करना चाहते, तो दैट इज द रीजन कि ये हमारी ख्वाहिश है। ठीक, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर एक आम सवाल के अब अगर ये मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ता है तो मकबूजा कश्मीर की जो मौजूदा सूरत हाल है, जो जुल्म और बर्बरियत वहाँ पर जारी है, क्या वो किसी तरीके से रोकी जा सकेगी या रुक जाएगी? क्या मुज़ाकरात की बात आगे बढ़ती है तो क्या हमें ये तवक्को करनी चाहिए कि भारतीय हुकूमत ने जो अभी मकबूजा कश्मीर के शहरियों के साथ जो पॉलिसी अपनाई रखी है उसमें भी कुछ मस्बत तब्दीली देखने को मिलनी चाहिए? अगर वहाँ पे कोई तब्दीली नहीं आती और यहाँ पे हम मुज़ाकरात कर रहे हैं तो ये बात किस तरफ जाएगी? नहीं, मुझे तो ये लगता है कि भारत ने एक मौके की मुनासिबत से मौके का फ़ायदा उठाते हुए ये चाल चली है, और उसका बज़ाहिर मकसद यही है कि जब मुज़ाकरात पाकिस्तान के साथ शुरू होंगे तो वहाँ पे जो तहरीक इस वक्त जो चल रही है, जो मुजाहरे हो रहे हैं, वो पंक्चर हो जाएंगे। अच्छा, तो मेरा ख़्याल है बज़ाहिर उनका मकसद यही है, और उसकी वजह यह है कि इस मरतबा 8 जुलाई को जब ये बुरहानुद्दीन वानी को उन्होंने मारा, उसके बाद से जो तहरीक शुरू हुई है उसको आप लेटेस्ट इंतफादा भी कह सकते हैं, और उसके नतीजे में चूँकि लोग मारे भी गए हैं, फिर वो ज़ख्मी भी हुए हैं, छरे लगे लोगों की आंखों में बिनाई चली गई, तो जो यहाँ हमारी मुलाकातें होती रहती हैं गैर मुल्की सफारतकारों से, जो मुझे तासर मिला है कि वो इवन अमरीकी हुकूमत भी इस वक्त परेशान है, इसलिए कि अमरीकी हुकूमत बड़ा ज़ोर शोर से कोशिश कर रही थी कि भारत को न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में शामिल किया जाए। वो अमरीकी हुकूमत जो कि हर साल में 2 मरतबा हुकूक इंसानी के हवाले से मुख्तलिफ मुल्कों के बारे में रिपोर्टें जारी करती है, वो किस मुँह से भारत की अब हिमायत करेंगे जब न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का अगला इजलास होगा या अक्वामे मुत्तहिदा का इजलास भी शुरू हो रहा है? तो इनका जो अपना अलायंस है वो बज़ाहिर ख़तरे में पड़ गया, क्योंकि बहुत मुश्किल है यूरोपियन यूनियन के लिए, अमरीका के लिए इस मौके पर भारत की किसी भी सूरत में उसके साथ कोऑपरेशन करना या तआवुन करना। तो मेरा ख्याल है कि उन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए भारतीय हुकूमत को अभी एक बेल आउट फराहम किया गया, शायद आप हमारे मुंह से ये भी निकलवाना चाहते हैं कि एक बेल आउट यहाँ फराहम किया गया, यहाँ से अब किसने किया ये मुझे नहीं पता, लेकिन स्टार्ट पाकिस्तान से करवाया गया, और पाकिस्तान ने किया, और देखें इसमें बुरा नहीं है। अगर आप देखें 2500 साल पहले एक जनरल सू चीनी जर्नैल था, उसने 2500 साल पहले ये इस तरह की बात की थी कि जब आपके सामने समंदर हो या ऐसे पहाड़ हों जो आप उबूर नहीं कर सकते तो फिर आपको 2 कदम पीछे हो जाना चाहिए, तो मेरे ख्याल ताकि इसमें आपकी तवानाई मुझते में रहे, आप तबाह ना हो जाएं उसमें, अपने ईगो को साइड पे थोड़ा सा, बिल्कुल। तो मेरा ख्याल है बड़ी अच्छी बात है जिस किसी ने भी हमारी हुकूमत को ये मशवरा दिया, बहुत ठीक किया है। मगर फिर अगर पाकिस्तान ने इतना इनिशिएटिव लिया है तो इसके रिटर्न में भारत को क्या शो करना चाहिए? देखिए, और क्या मकबूजा कश्मीर के अवाम ने जो 70 से ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं उनके लिए क्या है? देखिए, इस वक्त 70 लोगों के शहीद होने का मसला नहीं है, मसला एक उसूल का है। उस उसूल की बुनियाद पे की वजह से चाहे एक आदमी मारा जाता है या 100 या 1000, उसूल भारत को हॉन्ट करता रहेगा। जैसे मैंने पहले कहा कि
1948 और 1949 की दो करारदादें मौजूद हैं, ठीक है, उसी की वजह से हमें बोलना नहीं चाहिए, नहीं, उसकी वजह से भारत ने अपने आईन के आर्टिकल 370 में कश्मीर को खसूसी दर्जा दिया हुआ है, उसी की वजह से नेहरू ने, पहले वजीर आजम ने वादा किया हुआ है इस्तेसवा। मगर जैसे आपने कहा कि भारत पे प्रेशर बढ़ रहा था, अमरीकी भी परेशान थे और बाज़ाहिर हमने बेल आउट किया है, तो क्या हमें इतना जब प्रेशर बढ़ रहा था इंटरनेशनली, क्या हमें अमरीकियों के कहने पे बेल आउट कर देना चाहिए था? ये देखिए, हमें नहीं पता कि अमरीकियों ने कहा, किसने कहा, मतलब मैं ये समझता हूँ, देखिए हमें कतई नजर इसके कि पहल किसने की, हमने पहले, सियासत में कोई भी चीज़ हतमी नहीं होती, अगर हम जहाँ पे ना लिखते तो क्या, देखिए जहाँ पे, और इस वक्त पाकिस्तान के 20 करोड़ आवाम का और जो कश्मीर में मुसलमान हैं दोनों तरफ, उनके मुस्तकबिल का मामला है, तो उसमें उस अना की भेंट नहीं चढ़ाना चाहिए इन लोगों के मुस्तकबिल। चल ठीक जी, जनरल साहब क्या तवक्कुआत हैं हुकूमत पाकिस्तान को कि अगर पाकिस्तान की तरफ से एक ख़त लिख दिया गया, फिर वो मुज़ाकरात की तरफ बात अगर बढ़ती भी है, तो मकबूजा कश्मीर के शहरियों को क्या तवक्को रखनी चाहिए और हुकूमत पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर के शहरियों को क्या पैगाम देना चाहती है कि अगर ये मुज़ाकरात शुरू होते हैं तो उनकी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आएगी, जो ज़ुल्म व सितम का एक बाज़ार गर्म किया हुआ है भारतीय अफवाज ने, क्या उसमें कमी आएगी? देखिए, मैं इम्तियाज गुल साहब की इस तजिए से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि एक तो इंडिया एक्सट्रीम प्रेशर में गया, ना सिर्फ ये कि न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप के वो मुतमन्नी हैं कि शामिल हों, बल्कि न्यूक्लियर जो अपनी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मेंबरशिप के लिए भी बात कर रहे थे, और अगर करतूत ये हैं तो फिर ये बड़ा उनके लिए मुश्किल और एम्बेरसिंग है, अमेरिकन के लिए भी और यूरोपियन यूनियन और दुनिया के लिए। तो फिर हमने बेल आउट किया या नहीं? कि क्या सुने ना मेरी बात, सुने, मैं कहता हूँ लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि हमने बेल आउट किया? नो, देखिए हमारा मुद्दा ये है कि हम उनको प्रेशर के अंदर डाल के आगे लेके आए और बात करें कश्मीर के इशू के ऊपर, ये हमारी एक कामयाबी है। अगर लेट अस से आई डोंट नो, और अगर एक अजम्पशन है कि उन्होंने रोना रोया होगा बाहर और अमेरिका ने कहा होगा कि अभी वो रेडी हैं बात करने के लिए, आप उनको पूछ के तो देखें, वो खुद तो नहीं कह सकते, तो आप पूछते हैं, तो हम तो एक स्टेप फॉरवर्ड है, हम तो पीछे नहीं गए, ये तो कश्मीर के लोग भी चाहेंगे, ये तो कश्मीर की क्यादत भी चाहेगी कि बैठे कश्मीर पे बात करें, और हम उनको कहेंगे और हाईलाइट होगा ये, हम ये कहेंगे कि कश्मीरियों की क्यादत को भी इसमें इन्वॉल्व किया जाए और आए बैठ के इसके ऊपर बात करें कि इनके राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन कब देंगे। ये तो हमारे एक मिशन की कामयाबी है, ये इस तहरीक की भी कामयाबी है कि इंडिया रेडी हो गया अंडर प्रेशर, यो एक स्टेप फॉरवर्ड है, मगर मजीद के अंदर नहीं है। आप मजीद क्या तवक्को कर रहे हैं भारतीय हुकूमत से कि जो मौजूदा सूरत हाल है मकबूजा कश्मीर में, कर्फ्यू लगा हुआ है, लाठीचार्ज है, गोलियां चल रही हैं, छर्रों के पैलेट्स यूज हो रहे हैं, ह्यूमन राइट सिचुएशन वर्स्ट है, तो इसमें कैसे बेहतरी लाए, आप तवक्को करेगी हुकूमत पाकिस्तान भारत से? नहीं, हम ये कहते हैं कि इंडियन अपने मजालम जो कश्मीर में कर रहे हैं वो कम करें, वो ख़त्म करें, वो उनके साथ ज्यादती ना करें, हम ये नहीं कहते। हम ये चाहते हैं कि जो उनका प्रोटेस्ट है कश्मीरियों का, वो एक इंडिजिनस मूवमेंट है, वो जारी रहेगी और वो जारी रहनी चाहिए ताकि उनको अपने राइट्स मिलें, बट एट द सेम टाइम हम जो इनसे बात करेंगे तो हम कश्मीर की बात करेंगे और इनको कहेंगे कि इसके राइट होना चाहिए, और अगर उसके ऊपर प्रोग्रेस नहीं होती तो हम दुनिया को बताएंगे कि ये सिर्फ टाइम गेन करने के लिए और ये अपनी इस एम्बेरसमेंट को छुपाने के लिए इनकी एक चाल है। अगर आप मुझसे पूछें कि आप इंडिया पे ट्रस्ट कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ट्रस्ट तो हम बिल्कुल नहीं कर रहे, वो तो हमें उनकी तारीख हमारे सामने है, ये तो मक्कार हैं, ये तो कभी भी, ये तो अटूट अंग बात कर रहे हैं, अभी चंद दिन पहले बात की है, अभी ये बैठेंगे भी तो ये POK से शुरू करेंगे, पाकिस्तानी ऑक्युपाइड कश्मीर, और अपने लोगों को भी ये बताएंगे, ये तो जब इनका पांव के नीचे आता है दुम तो फिर ये चिल्लाते हैं, अदरवाइज तो ये नहीं। लेकिन हमारे लिए हम समझते हैं डायलॉग ही रास्ता है, जंग रास्ता नहीं है, लेकिन इंडिजिनस मूवमेंट कश्मीरियों की जो है वो जारी रहेगी, उनके लिए हमारी मॉरल पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक सपोर्ट जारी रहेगी, और हम बैनुल अक्वामी सतह के ऊपर कोई लेट अप नहीं है, ये भी हमारी सफारती कोशिशों का नतीजा है
जो इंटरनली लेटर लिखे गए, जो हमारे फॉरेन ऑफिस ने लोगों से लिंकेजेस कायम किए, जो अमेरिका को एक्सप्लेन किया गया, जो हमने फोटो भेजे, ये जो फुटेज थी इधर की, जो लोगों को बिनाई से महरूम हुए उसको जो हाईलाइट किया गया, उसके नतीजे में इंडिया ने थोड़ा सा बो किया है और उसको हम देखना चाहिए कि अपनी चाल में निकल ना सके। लेकिन अगर इंडिया लाइन है और हमारी ये फतह है जनरल साहब, अगर इंडिया इतना प्रेशर में आ ही गया था तो हमें खत लिखकर उसे बेल आउट करने की क्या जरूरत थी? अगर हम ना लिखते तो देखिए, हमने खत लिख के बेल आउट नहीं किया, हमने देखा कि लोहा गर्म है, इसको चोट लगाई है हमने। वो अगर जो कह रहे थे हम कश्मीर को कोई इशू नहीं है, टू टंग है, और अब जब वो बात पे तैयार हो गए हैं तो ये एक खुशाइंद बात है ना। हम कुछ हम कन्फ्रंटेशन की तरफ तो नहीं जाना चाहते, हम तो ये चाहते हैं कि उनके राइट्स मिले। और आप अगर मान रहे हैं कि बात करने को तैयार हैं तो पूरी दुनिया सुन भी रही है कि वो कह रहे हैं कि हम बात करने को तैयार हैं। दुनिया को पता भी है कि इतनी उन्होंने वहाँ कैजुअल्टीज हुई हैं और लोगों पर जुल्म हो रहा है। ये वो मूवमेंट है जो हम चाहते हैं कि आगे चले, तो इसलिए हमने उनको बेल आउट बिल्कुल नहीं किया, बल्कि हमने मजबूर किया है कि वो हमारी बात माने। ठीक है जी, जमुर्दा हमीद हमें टेलीफोन लाइन पे इन्होंने ज्वाइन किया है मकबूजा कश्मीर से, हुर्रियत की लीडर है। हमीद मिस हमीद बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया है। ये जो अभी भारत की तरफ से पाकिस्तान के खत का मस्बत जवाब आया है, तो ये जो इस मस्बत जवाब के बाद मुज़ाकरात का अमल अगर शुरू होता है, आपकी क्या तवक्कोआत हैं कि फौरी तौर पे भारतीय हुकूमत ऐसा क्या करे मुज़ाकरात शुरू होने से पहले कि ताकि उसकी संजीदगी और उसकी साफ नीयत साबित हो सके? देखिए पहले मेरा नाम जमरूद हबीब है, वो आप प्रोनाउंस कीजिए प्लीज करेक्ट। जी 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 जमुर्दा हबीब। जी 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 जी, मुज़ाकरात तो होने चाहिए, इसके बगैर कोई चारा नहीं, क्योंकि हम नफरत का जवाब नफरत से नहीं दे सकते हैं। अगर पाकिस्तान ने मुज़ाकरात की पहल की है तो ये खुश आइंदा बात है। अगर ये हिंदुस्तान अपनी ये जारियत दिखाता है तो ये उनकी नाकामी है। अगर वो चाहते हैं कि टेररिज्म पर बात हो जाए, वो भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जो टेरर उन्होंने कश्मीर में फैलाई है, दुनिया में उसका कोई जवाब नहीं है। आप जानते हैं कि हमारे 500 लोग जो है उनकी आंखें फोड़ दी गई, उनको अंधा किया गया है, 2000 लड़के हमारे गिरफ्तार किए गए हैं, 65 लोग हमारे हलाक हुए हैं और 8000 लोग हमारे जख्मी हैं, जिनके वाइटल ऑर्गन जो है वो जख्मी हुए हैं, जो सिर्फ 2060 पैलेट गनों से ये जख्मी हुए हैं। औरतें जख्मी हुई हैं, अख्तर अबानो, जमीला अख्तर, दिलशाद अख्तर, फातिमा, हसीना बान, उनका क्या कसूर था? इंशा का क्या कसूर था? 14 साल की लड़की जिसको पैलेट गन से उन्होंने अंधा कर दिया, कैसे देखेगी वो दुनिया? अवर जो है यूथ, दे शोल्डर द कैसीन ऑफ देयर डियर वंस एवरी डे। ठीक, अच्छा मोहतरमा ये बताइए, डिजेक्टेड, ह्यूमिलेटेड, एलिनेटेड एंड बिट्रेड। ठीक है मोहतरमा, ये बताइए कि अगर ये मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ता है या रابطे होते हैं तो वहाँ पे जो इस वक्त मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल है, क्या उसमें कोई तब्दीली या बेहतरी आ सकती है? कोई इम्कान है ऐसा? अभी तक तो भारत और पाकिस्तान के दरमियान बहुत सारी बातें हुई है, बहुत सारे ये मुलाकातें हुई है, लेकिन सीरियस जो स्टेप है कभी उठाया नहीं गया है। इस हवाले से हम ज्यादा तवक्का नहीं रख सकते हैं जब तक इस गिरफ्तनेस दोनों मुल्क नहीं दिखाएंगे और इस बातचीत में कश्मीरियों को शामिल नहीं करेंगे, ये बातचीत आगे नहीं हो सकती है। दोस्तों बार तकरीबन इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान बातचीत हुई है, लेकिन फिर भी हम बातचीत के जरिए ही ये मसले कश्मीर का हल चाहते हैं। हम ये वॉर मॉन्गर्स नहीं है, हम जंगजू कौम नहीं है, हम पीसफुल लोग हैं और आप देखते हैं कि पीसफुल प्रोटेस्ट पर किस तरह आप समझते हैं मोहतरमा के नरेंद्र मोदी वज़ीर आज़म बातचीत का हम बिल्कुल हम वेलकम करेंगे जब इसका ये इसका माने और मकसद सही ढंग से हो, सही दिशा में हो और मसले कश्मीर के हवाले से इसमें सीरियसनेस दोनों मुल्क दिखाएंगे। वैसे बीजेपी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो तो शायद इतना अच्छा नहीं है पाकिस्तान और कश्मीर के
हवाले से, तो आप फिर भी समझती हैं कि नरेंद्र मोदी की हुकूमत संजीदा होगी इन मुज़ाकरात में, या ये भी कोई हिकमत अमली है? आप क्या देखती हैं? आप देखिए कि नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट जो है वो ब्राह्मणों की गवर्नमेंट है, वो हिंदू एक्सट्रीमिस्ट हिंदू टेररिस्ट लोगों की ऑर्गेनाइजेशन आरएसएस की है, और वो ये नागपुर से वहाँ उनका डिक्टेशन आ जाता है, और वो चाहते हैं कि सारे मुसलमान मर जाए, सारे मुसलमान ये पसमांदा रहे। उनका इतना ज्यादा सीरियसनेस उन पर भरोसा हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपने जो पहल की है हम उसका वेलकम करते हैं, क्योंकि आप भी वॉर मॉन्गर्स नहीं है, आप भी टेररिस्ट का ये एक शिकार हो रहे हैं, और आपने जितना योगदान दिया है, जितना आपका कंट्रीब्यूशन रहा है टेररिज्म को खत्म करने का, शायद वो दुनिया जानती है, हिंदुस्तान माने या न माने, लेकिन जो दहशतगर्दी हिंदुस्तान यहाँ कश्मीर में फैला रहा है, जितनी दहशत उन्होंने यहाँ हमारे दिलों में ये पैदा कर रखी है, जितने लोग वो दहशतगर्दी से मार रहे हैं, उसका वो भी लोग देख रहे हैं, वो भी देख रहे हैं बेशक, मोहतरमा आपने आपने बड़े क्लियर अपना मौकफ किया, और जब से कोई हल मसला नहीं हो सकता है, कोई भी मसला हल नहीं हो सकता है, इंडिया पाकिस्तान को बहरहाल बात करना पड़ेगा। ठीक, कमिश्नर थे जो इंडिया में पाकिस्तान के, अजीज अहमद खान साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। आप नरेंद्र मोदी की इस नए मूड को कैसे देख रहे हैं कि उन्होंने मुज़ाकरात पे हामी भरी है, शायद कुछ शरायत भी होंगी, तो आप क्या समझते हैं, क्या ये मोदी सरकार की हिकमत अमली है या मजबूरी थी जो कि मुज़ाकरात पे आमादगी का इजहार किया है? देखिए अभी वो डिटेल्स तो उनकी नहीं आई है कि मुज़ाकरात का हमारी तरफ से जो ऑफर गया था उसके ऊपर उन्होंने उसका पॉजिटिव का पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है, तो हमें उसको पॉजिटिवली लेना चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल हमारी तरफ से ये प्रपोजल गया था, और अगर उन्होंने पॉजिटिवली उसका रिस्पांस किया है तो हमें उसको बिल्कुल एक्सेप्ट करना चाहिए। लेकिन उसकी डिटेल्स जो है अभी मुझे मालूम नहीं है कि उन्होंने कि कुछ खबरें आ रही है कि टेररिज्म पर बात होगी, कुछ ने कहा है कि कश्मीर पे हमारा जो मौकफ है वो यही है कि तमाम मसाइल के हल के लिए बाज़ाब्ता मुज़ाकरात होने चाहिए, डायलॉग प्रोसेस शुरू होना चाहिए, और उसके लिए अगर उनकी तरफ से पॉजिटिव रिस्पांस होता है तो हमें वेलकम करना चाहिए। अच्छा अजीज अहमद खान साहब, हम हर बार जब भी भारत मुज़ाकरात हुए, कश्मीर के ऊपर भी बात हुई, सेक्रेटरी खारजा के लेवल पर मुलाकातें हुई, तो ये कश्मीर के ऊपर आज तक जितनी बार मुज़ाकरात हुए कोई बात किसी ऐसे स्टेज पे पहुंचे हैं ये मुज़ाकरात के अब जब शुरू होंगे तो उससे आगे चलेंगे, या ये बैक टू ज़ीरो से ही होता है हर दफ़ा, तो ऐसे मुज़ाकरात का फ़ायदा क्या? देखिए अभी तो मुज़ाकरात शुरू ही नहीं हुए तो हमें उसको नेगेटिवली नहीं लेना चाहिए। नहीं, इससे पहले जो होते रहे तो उसमें कोई पेशरफ्त ऐसी नहीं हुई कि सबसे शुरू करने की बजाय। देखिए जो पिछले मुज़ाकरात पिछले 10 सालों में जो हुए थे 2004 से जो शुरू हुए थे और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उस पर 2004 से 2007-08 तक जो हुए थे उसके अंदर जो अप्रोच थी वो यही थी कि आहिस्ता आहिस्ता ऐसे इकदाम किए जाएं, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स लिए जाएं जिससे कश्मीरियों के को सहूलत मिल सके, कश्मीरियों को सुकून मिल सके, और उस सिलसिले में एक श्रीनगर मुजफ्फराबाद बस सर्विस शुरू हुई, पूंछ रावलाकोट बस सर्विस शुरू हुई, और क्रॉस एलओसी ट्रेड शुरू हुई कि दोनों कश्मीर के दोनों इलाकों के दरमियान। तो आहिस्ता आहिस्ता कुछ ऐसे इकदाम किए गए थे और वो बड़े पॉजिटिव इकदाम थे, और उसमें और भी बहुत सी चीज़ें एग्री की गई थी, इस पर अमल दरामद नहीं किया जा सका, तो वो इसको ये नहीं कहा जा सकता कि वो सारी चीज़ें नेगेटिव थी। मसला बहुत पेचीदा है, बहुत मुश्किल है, उसको एक नशिस्त में नहीं हल किया जा सकता। अप्रोच उस वक्त ये ली गई थी कि आहिस्ता आहिस्ता इसको ताल्लुकात को बढ़ाया जाए इस तरह कि कश्मीरियों को सुकून मिल सके, उनके जो ही वायलेशंस हो रही है ह्यूमन राइट्स की वो खत्म की जा सके, और उसके बाद ऐसा एटमोसफेयर किया जा सके जहाँ से के फाइनल सेटलमेंट पॉसिबल हो सके। तो वो पिछले जो डेवलपमेंट जो अचीवमेंट्स थी वो अपनी जगह पे मौजूद हैं, बस सर्विस चल रही हैं,
ट्रेड चल रही है, अब नए मुजाकरात जो होंगे वो कहाँ पे कहाँ आगे बढ़ेंगे, किस तरह बढ़ेंगे वो देखना है अब हमें। ठीक, बहुत शुक्रिया अजीज़ अहमद खान साहब, आपने हमें वक्त दिया। इम्तियाज़ गुल साहब, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स की बात की अजीज़ अहमद खान साहब ने, तो क्या अब भी अगर ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स जो हैं, जो कि अब काफ़ी हद तक रिस्ट्रिक्ट हो चुके थे, अब अगर दोबारा वो बहाल हो जाते हैं वो सब, तो आप समझते हैं कि ये एक अहम पेशरफ्त होगी? देखिए, सबसे बड़ी, इसके अलावा भी कुछ सबसे अहम पेशरफ्त ये है कि इस वक्त जो जहन दिल्ली पर हुक्मरानी कर रहा है, ये वो जहन है अजीत दोवल और आरएसएस का, और ये तारीख़ी हकीकत है। अजीत दोवल साहब ने फरवरी 2014 में, जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, ये कहा था कि 22 फरवरी 1994 में भारतीय पार्लियामेंट में जो करारदाद पेश हुई है उसके तहत हमें पाकिस्तान को कहना होगा कि अपने ज़ेर कब्ज़ा इलाके खाली करे, दैट इज़ दी ओनली अनफिनिश्ड एजेंडा, ये उसने बार बार कहा। इसी तरह वेद मरवा साहब, उनके एक और रॉ और के साहब रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान के साथ आप मुज़ाकरात करें, लेकिन उसको सिर्फ़ एक स्मोक स्क्रीन के तौर पे, पाकिस्तान को आपने कोई कंसेशन नहीं देनी, पनिश पाकिस्तान, ये बाकायदा छपी हुई चीज़ें हैं नवंबर 2009 के एक रिसाले में। ठीक है, तो पूरे सबसे अहम पेशरफ्त थी कि वो जो जहन था उसकी शिकस्त है ये मानना भारत की तरफ से कि हम आ रहे हैं मुज़ाकरात, और अभी भी नहीं पता कि मुज़ाकरात वो यही देखिए जी वो कते नज़र, अब जाहिर है आप लोगों को मरवा तो नहीं सकते मुसलसल, आप अगर वहाँ जो खातून से आपने बात की उनसे भी आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि एक हद होती है बर्दाश्त की भी, तो मेरे ख्याल है बहुत सफरिंग बहुत होगी, सो के मतलब जितना भी नुकसान हुआ है जानी जी। जनरल साहब, आज तो वज़ीर आज़म के जो तर्जुमान हैं मुसद्दिक खान साहब, उन्होंने भी बड़ा सख्त बयान दिया है कि इंडिया भी सोवियत यूनियन की तरह टूट सकता है, और इंडिया के बारे में उन्होंने क्या क्या पिद्दी और पिद्दी का शोरमा, तो आजकल तो शोरमा कह रहा चाहिए, बट एनीवे जनरल साहब ये बताएंगे कि वज़ीर आज़म के तर्जुमान की तरफ से जो इतना सख्त बयान आया है, तो फिर अगर यही बयान अगर देना था तो फिर ये ख़त लिखना ये भी एक कुछ थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग है या क्या है? नहीं, देखें जो स्टांस फॉरेन ऑफिस ने ली है वही स्टेट की एक स्टांस है और वही एक महजब तरीका है आगे जाने का। आप इन एडिशन टू हम जो कुछ कह सकें ना, अभी हाल ही में मानी शंकर जो इनका एक एक्स फेडरल मिनिस्टर था, उसने कहा कि जगनाथ जब पाकिस्तान आया है तो उसने सार्क को भी कंट्रोवर्शियल बनाया है और पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक फतह हुई है। आज अगर इंडिया के अंदर ये बातें हो रही हैं तो ये पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक फतह है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि मलाला यूसुफज़ई को गोली लगी थी और गोली निकल गई थी तो उनको नोबेल पीस प्राइज दिया और वो एक मिलिटेंट ने और दहशतगर्द ने मारी थी। आज रियासती दहशतगर्दों ने हमारी बच्चियों को अंधा किया है तो हम देख